So I'm sharing my screen. Please confirm whether it is visible or not. Is it visible, everyone? Are able to see yes, my sir. Sir, yes, sir. Okay. Last class, what we are discussing? The directory structure of our Linux system. Okay. Does anyone have any doubt from the previous classes? Do you need to repeat some of the topic? If not, then we will be continuing with the okay. Please let me know. Okay, so what was our directory structure? Sorry. See, if you see your Windows system, then you'll find that first of all you will find what a disk PC. Okay, so inside this disk PC, you will find all these important folders or the directory and some drives. Okay, so this is the directory structure of your Windows PC. Okay. Directory structure specifies that how you are going to arrange your data in your computer memory. Okay, all the data structure of your computer. I don't know here what is happening. Okay, now the Windows system is not exactly same to that of our Linux system is not exactly same to that of our Windows. Okay, in Linux, first of all you will find a root directory. Okay, this root directory is known as what, the /. Okay, now inside this root directory you will find all the subdirectories. Okay, so this is exactly equivalent to that of your this one, 3D object, desktop, documents, picture, music, download and videos. Okay, so this is exactly this part, bin, dev, etc., home, lib and all. Okay, now see this part. So file system, and one thing I have telling you repeatedly that what, in case of your say the Windows, you find a drive, but whenever you are going to your mobile phone and the Linux, you will not be able to see the drive. Only one common folder or a common location where you find the entire free space of your computer or the mobile memory. Okay, and here you have to create some folder, and inside this folder you are going to store your important data. Okay, so this is, so the first one is the root. Root key is like what? Everything on your Linux system is located under root directory, known as the root directory. Okay, and this is represented by this /. And next one is your what, the bin. So the first constituent of your root directory is what, the bin. हिस्की क्यों आ रहा है मुझे, टू नो दिस थिंग्स सर, पानी पी लीजिए ठीक हो जाएगा। पानी बहुत पिया यार, एक क्लास ले लिया उसमें ठीक था, अभी ये क्लास में पूरा नॉनस्टॉप आ रहा है। ओके, व्हाट इज द पूजा इन योर एरिया एवरीवन? पूजा का आयोजन कैसा है तुम लोग के एरिया में? अच्छा है सर। Is there anyone who is in Vrat of Navaratri? Is there anyone who is in Vrat of Navaratri? Sir, me. Who is there? Who is this? Sir, Utkarsh. Utkarsh, okay. And any other?
Utkarsh, what you have done in this time? You take meal in the night, na? Sir, हम लोग हाँ सर मील तुम लोग रात को ही लेते हो ना अभी नहीं सर बस दोपहर में लेते हैं ओके ओके बट पूरा भेज लेते हैं मतलब दिन में एक टाइम अच्छा आज अच्छा आज किसका पूजा है बोलो सर इतना याद नहीं है आज सर चंद्रघंटा यस यस गुड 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 विशाल रॉय से आल्सो इन ब्रॉड राइट नहीं सर लास्ट ईयर किया था ओके ओके आज संध्या घंटा का है ना गुड गुड हाँ सर ओके सो ऑन द आई थिंक दिस क्लास इज अ मिक्सचर ऑफ द रिलीजन राइट सम मुस्लिम्स आर आल्सो देयर इज देयर एनी क्रिश्चियन इन दिस क्लास इज देयर एनी क्रिश्चियन ओके दोस बिलोंग टू द एनी अदर रिलीजन अदर देन हिंदू आई एम टेलिंग देयर एक्चुअली we observe this Durga Puja as the Navaratri okay so we are observing this okay that's what I'm telling okay anyway so yeah abhi mera thoda kam ho gaya hai I have drank some water now it's good so what I'm telling so everything in your system in case of the Linux based computer is starting from the root okay so inside this root you will find all the other different directories The first one is the bin. Bin means what the? It will store all the essential binary, okay, files. The slash bin directory contains the essential user binaries. Okay, that must be present when the system is mounted in a single user mode. Okay, only have to remember this much. Okay, slash bin के अंदर में कितना रहेगा? Present single user mode. Okay, so only up to this part you have to remember. So, for your reference, I am pasting it in the chat box. Okay, please note it down from there. अगर एक क्लास में होता तो मैं ये तुम लोगों को डिक्टेशन लिखा देता, ठीक है? Now this is not possible. So please note it down from the chat box. Okay, and root भी चाहिए हमको. We'll start from this one. Only. See, each and every point का पहला line important है for your knowledge purpose, exam purpose and the interview purpose. Okay, so इसको याद रखना always. Okay, I'll do one thing. Later on, I will paste in a notepad and I will share this notepad with you. Okay, और ये पूरा PDF मैं तुम लोगों को दे दूंगा. Don't worry. Okay, and after bin, the next directory is what the boot directory. So what is the purpose of this boot directory? See. There is a process when you switch on the computer, your operating system is loaded from the hard disk to the computer primary memory. Okay, so this is called the RAM, and the loading process is called the booting. Okay, boot means what? Loading your all the essential operating system file along with the library file and the binary file. Okay, from your hard disk. To the computer primary memory RAM. This is called what the booting. Okay. Or boot related jitna data hoga, jitna file hoga, all these files are resides under the slash boot directory. Okay. A slash boot ka mean kya hai bolo? First of all kya hoga tumhara bolo root. Root ki andar mein boot hai. Theek hai? Aur boot ki andar mein ye sab tumhara all the static boot files are belonging. Okay. See the slash boot directory contain the files needed to boot the system. For example, the grub boot loader file and your Linux kernel are stored here. Okay, that means all the important things are inside the boot. You see, even the kernel is also there inside the boot. Agar tum boot directory mein jaake, okay, tum ls karoge, then you will find lots of other things. Okay, I'll show you. Please have a look there. So, Ubuntu, इसमें चले जाओ. See, this process is called a booting. देखो, एक झटके में नहीं आ रहे. So it is gradually it's coming. Okay. So this is called a booting. So इसे दिख रहा है ना. So this all are check done during the boot time. Clear. So
इसमें कहाँ पे अभी मैं हूँ, PWD करके देख लो, नाउ वी आर हियर, ओके, तो CD स्लैश कर दो, ओके, नाउ प्लीज पुट LS, देखो, नाउ यू आर इनसाइड द रूट डायरेक्टरी, रूट में क्या करना हमारा बोलो, बीट, बीन, बूट, डेव, एक्सेट्रा, होम, इन इट, ऑल दिस डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स, ओके, ये जो हमने थ्योरिटिकली पढ़ा था इसमें क्या क्या रहता है हमारा बोलो, ऑल दिस थिंग्स, बीन, डेव, एक्सेट्रा, होम, लीव एंड ऑल, सी अगर तुम प्रैक्टिकली देखोगे तो यू विल फाइंड ऑल दिस थिंग्स, ओके, नाउ लेट अस एंटर टू द बूट, CD BWT एंटर, अभी बूट के अंदर में चला गया, राइट, PWD करो, यू आर इन द बूट, ठीक है, अगर इसमें तुम LS करोगे देन विल फाइंड द कंटेंट, लेट मी वन LS-E, LS, ओके, सो इसमें क्या देखो, दिस ऑल फाइल्स आर इन अ हाइडेड मोड, ठीक है, इसके लिए कुछ भी नहीं दिखा रहा है इसमें तुम्हारा, ओके, हाइड करके है, दैट्स व्हाई यू नॉट सीइंग एनीथिंग, ओके, दूसरा मैं जाके मैं ट्राई कर दूं एक बार, PWD करो, ओके, नाउ CD बिन एंटर करो, इसमें LS करो, सी यू फाइंड लॉट्स ऑफ फाइल्स इनसाइड द बिन, ठीक है, तो ये सब हमारा बाइनरी फाइल्स है, ओके, समझ में आ गया, आर यू फॉलोइंग, समझ में आ गया कि नहीं, देखो दिस ऑल आर द बाइनरी फाइल, ठीक है, इस तरह से हम चेक करके देख सकते हैं, देखो दिस बिन बूट डेव, इनमें से कोई भी एक तुम लोग फोल्डर के अंदर में घुस के चले जाओ, जाके इसमें LS कमांड लगाओ, यू विल फाइंड ऑल द थिंग, ठीक है, हम यूजर्स के अंदर में जाएगा, जाके देखेगा क्या है इसके अंदर में, USF, ओके, लेट्स एंटर, कितना सारा हो रहता है ना इसके अंदर में, देखो बिन के अंदर में, सो विल गो CD डॉट डॉट, ये करने से क्या होगा बोलो, एक स्टेप तुम बाहर निकल के आ जाओगे, ठीक है, पहले हम किस में था बोलो, रूट में था, अगर रूट में मैंने कहां पे गया, बिन में, अगर बिन से फिर से रूट में वापस आना है, देन यू हैव टू पुट द कमांड CD स्पेस डॉट डॉट, ओके, देन यू विल कम बैक टू हियर, इसमें PWD करो, नाउ इन द रूट, देखो मैंने क्या बोला था, रूट सिग्निफाइज बाय दिस फ्रॉन्ट स्लैश, ठीक है, ये अगर मिल गया दैट मींस यू आर इन द रूट, ठीक है, रूट के अंदर में क्या क्या है, दिस ऑलर, राइट, इसमें एक मिलेगा तुमको ETC बोल के फोल्डर मिलेगा, सो दिस इज आवर इंपॉर्टेंट फोल्डर और द डायरेक्टरी, लेट्स गो इनसाइड दिस ETC, ओके, इसमें LS करो, ओके, यू विल फाइंड ऑल द इंपॉर्टेंट प्रोसेसेस, इसमें यू विल फाइंड द यूजर इंफॉर्मेशन ऑल्सो, बट यू हैव टू सर्च, ओके, देखो नेटवर्क का भी डिटेल ETC के अंदर में ही है तुम्हारा, ओके, दैट मीन्स जितना कुछ सही है तुम्हारा, सो ऑल दिस फाइंड यू विल फाइंड इनसाइड ऑल दिस डायरेक्टरीज, तो इसका मीनिंग कैसा है देखो, इफ यू आर गोइंग टू कोरिलेट विद द विंडोज, सो इट इज समथिंग लाइक दिस, इसके अंदर में चले जाओ, सी ड्राइव में जाओ, जाके तुम किस में जाना, विंडोज में जाना है, ठीक है, विंडोज में जाके जो ये सब मिलेगा ना, System32 एंड ऑल, सो ऑल दिस डायरेक्टरी इज एग्जैक्टली सेम टू दिस डायरेक्टरी इन द लिनक्स, ओके, इज इट क्लियर, इज इट क्लियर, यस सर, ओके, सो सर, हाँ, या गुड, नेक्स्ट विल गो टू द यूजर डायरेक्टरी, ओके, एंड सी द कंटेंट ऑफ द यूजर डायरेक्टरी, तो CD देखो, अभी देखो, नाउ वी आर इन द ETC से अगर मुझे एक स्टेप बैकवर्ड आना है, ठीक है, दैट मीन्स टू द रूट डायरेक्टरी, कौन सा कमांड यूज करना पड़ेगा, विल टेल, देखो समझो बात को, पहले मैंने कहाँ पे था, रूट में था, ठीक है, रूट से मैंने कहाँ पे गया, रूट का एक डायरेक्टरी था ETC बोल के, इसके अंदर में गया, ठीक है, अगर ETC से मुझे बाहर निकलना है तो मैं कौन सा कमांड यूज करूंगा, आई विल यूज द CD स्पेस डॉट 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 एंटर, इसमें आ गया, अभी PW करो, क्या दिखाएगा, रूट, ठीक है, LS करो, रूट का ये सब कॉन्टेंट है तुम्हारा, ठीक है, नाउ आई एम गोइंग टू गो इनसाइड द USR डायरेक्टरी, तो इसके अंदर में जाने के लिए कौन सा कमांड यूज करना पड़ेगा, विल टेल,
what command will use to go inside the USR? बोलो कौन सा कमांड एक डायरेक्टोरी के अंदर में घुसने के लिए कौन सा कमांड यूज किया जाता है? सीडी या यूएसआर या सीडी यूएसआर एंटर चला गया ठीक है। अगर तुम इसमें पीडब्ल्यूडी मारोगे तो क्या दिखाएगा? सी अंडर द रूट यू आर इन द यूएसआर ओके। इसमें एलएस करो यू विल फाइंड ऑल दिस थिंग्स ओके। So likewise, you'll find different things. CD local ls. Okay, so you'll find all these things. So practically भी हमने देख लिया जो हमने theoretically देखा था that means root is the primary part. Then from the root, all other different things are continuing. Okay. So, ये भी तुम्हारा विंडोज में एग्जैक्टली सेम रहता है बट इसका स्ट्रक्चर लिनक्स से थोड़ा सा अलग है ठीक है। बाकी मोर ऑर लेस द वर्किंग आर एग्जैक्टली सेम ओके। दिस इज द रूट एंड द बिन हमने देख लिया। नेक्स्ट वन इज योर व्हाट द बूट दैट मींस ऑल द बूट रिलेटेड इंफॉर्मेशन आर रिसाइड्स इनसाइड द स्लैश बूट डायरेक्टरी अलोंग विद द कर्नल ओके। नेक्स्ट वन इज सी डी रोम हिस्टोरिकल माउंट पॉइंट फॉर सी डी रोम्स ठीक है। दैट मीन्स कितना सी डी रोम तुमने अभी तक तुम्हारा सिस्टम में माउंट किया है ठीक है। सब कुछ सबका इंफॉर्मेशन कहाँ पे मिलेगा? विल फाइंड ऑल द इंफॉर्मेशन इन साइड दिस सी डी रोम स्लैश सी डी रोम डायरेक्टोरी ठीक है। आजकल ये सी डी रोम डायरेक्टोरी यूज नहीं होता है क्योंकि बोलो क्योंकि नाउ ए डेज यू आर नॉट यूजिंग द डीवीडी और द सी डी ड्राइव फ्रिक्वेंटली कि अगर कुछ स्पेशल पर्पसेस के लिए सही है तो ये तो बात अलग है बट इन जनरल हम आजकल बूटेबल पेन ड्राइव या अदर मीडिया से काम चला लेते हैं ठीक है। तो सीडी रोम्स आर नॉट कॉमनली प्रेजेंट इन टूडेज कंप्यूटर ठीक है। नया नया जो पीसी खरीदा है तुम लोग को शायद मिल गया होगा देयर इज नो सीडी रोम ओके स्लैश डेव। डेव में क्या रहता है बोलो? डेव इज डिराइव फ्रॉम द डिवाइस ठीक है। डिवाइस फाइल लिनक्स एक्सपोजेस डिवाइसेस एज फाइल्स दैट मीन्स एक डिवाइस का नाम बोलो जैसे कि मॉनिटर हो गया माउस हो गया ठीक है स्पीकर माइक कीबोर्ड ऑल द डिफरेंट पीस ऑफ हार्डवेयर आर नोन एज व्हाट द डिवाइस ठीक है। और हर एक डिवाइसेस का इंफॉर्मेशन तुम्हारा किसके अंदर में रहेगा? स्लैश डेव फाइल के अंदर में रहेगा ठीक है। इफ यू वॉन्ट टू सी द कॉन्टेंट एयर तो एग्जैक्टली फॉलो करो सी डी डॉट डॉट एंटर सी डी डॉट डॉट एंटर ओके सी डी डी ई वी डेव डेव के अंदर में से लगे एल एस करो यू विल फाइंड ऑल दिस थिंग्स। अभी व्हाट इज टी टी वाई एंड ऑल ना तो ये सब अभी तुम लोग का दिस इज नॉट योर कप ऑफ टी फॉर द टाइम बीइंग ठीक है। बाद में आपने अब जान जाओगे। सो दिस ऑल आर द secured line through which your devices are communicated with the CPUs ठीक है। so this is called what the line TTY हर एक तुम्हारा रास्ता है अंदर आने के लिए ठीक है। इतना बाद में ये सब TTY को तुम लोग को कॉन्फिगर करना पड़ेगा ठीक है। आई थिंक ऑल ऑफ यू नो वन टर्म कॉल्ड अ फायरवॉल। फायरवॉल कौन कौन सा लोग ने सुना है? हाउ मेनी ऑफ यू हियर अबाउट अ टर्म फायरवॉल? बोलो फायरवॉल। फायरवॉल क्या करते हैं बोलो? इट प्रिवेंट द अनऑथराइज्ड ट्रैफिक ओके इन इनबाउंड और आउटबाउंड ठीक है। तो क्या होता है बोलो? कुछ कुछ लाइन हमको खोल के रखना पड़ेगा। अगर उस लाइन से हमारा डाटा आया देन दिस वी आर गोइंग टू एक्सेप्ट इट ओके। देखो जितना हॉलीवुड या बॉलीवुड का मूवी आता है ना तुम्हारा आर्मी बेस में ना ये लोग आर्मी वाले क्या करते हैं बोलो? कुछ सिक्योर लाइन में कम्युनिकेट करते हैं सैटेलाइट फोन लेके माइक अल्फा सेरा ये सब वर्ड यूज कर करके यस। तो मतलब क्या है देखो दिस ऑल आर देयर टीटीवाई लाइन व्हिच इज सिक्योर एंड ओपन फॉर द कम्युनिकेशन अदर देन दिस ऑल लाइन्स आर ब्लॉक्ड ठीक है। इसमें जितना तुम लोग टीटीवाई देखोगे देखो सबका आईडी नंबर अलग अलग है 01 10 100 101 102 that means हर एक डिवाइस ओके इतना सारा डिवाइस इतना सारा लाइन टी टी वाई यूज करके कम्युनिकेट कर रहा है ठीक है। दिस वन ओके
इसके बारे में तुम लोग डिटेल में बाद में सीख लोगे. सो फॉर अ टाइम बीइंग यू जस्ट रिमेम्बर दैट जितना तुम लोग डिवाइस कनेक्ट किए हो सबका इंफॉर्मेशन तुम्हारा कहाँ पे रहेगा बोलो स्लैश डेव फाइल के अंदर में रहे सॉरी डायरेक्टरी के अंदर में रहेगा. ओके देखो डेव में क्लिक किया तो सब कुछ दिखा रहा है. ब्लॉक है तुम्हारा बास की इंफॉर्मेशन सीपीयू का इंफॉर्मेशन डिस्क का ड्राइवर का ओके इनपुट डिवाइसेस एंड ऑल यू विल फाइंड इट. ओके अभी अगर मैं तुम लोगों को वर्चुअल मशीन में इसको बूट करके दिखाऊं ना तो ये वाला स्क्रीन तुम लोग भी देख पाओगे. सो इसमें देखना या डायरेक्टली कंसोल में जाके देखना एग्जैक्टली सेम. ओके खाली इसमें कॉमन यूज करते हैं हम इसमें ग्राफिकली देख लेते हैं. ओके बट द मैकेनिज्म इज एग्जैक्टली सेम. नेक्स्ट वन इज योर ETC. ये सबसे खतरनाक है ठीक है. अगर किसी ने ETC फोल्डर को डिलीट कर दिया तो तुम्हारा कंप्यूटर सिस्टम पूरा करप्ट हो जाएगा कुछ काम नहीं करेगा. ओके दैट मीन्स जितना कॉन्फ़िगरेशन फाइल होगा ठीक है सेटिंग्स फाइल आर देयर इनसाइड योर कॉन्फ़िगरेशन. तुमको नेटवर्क मिल रहा है कौन सा पोर्ट में मिल रहा है क्या कहाँ से मिल रहा है यू विल फाइंड इनसाइड द ETC ठीक है. इफ यू वॉन्ट टू सी इन विच कॉन्फ़िगरेशन माई PC इज रिसीविंग द इंटरनेट यू विल हैव टू चेक दिस कमांड cd:\enter if config. ओके इफ config ओ ये इंस्टॉल में है क्या. हाँ अभी अच्छा जस्ट वेट करो. अच्छा इसमें एक चीज में तुम लोग को दिखाता हूँ. देखो लिनक्स में एक फैसिलिटीज है अगर कुछ कमांड इसमें नहीं है ना तो तुम इसको इंस्टॉल करके लेना पड़ेगा ठीक है. तो कनेक्ट द इंटरनेट यू नीड वन स्पेशियल पैकेज द नेम ऑफ द पैकेज इज व्हाट द नेट टूल्स ठीक है. और इसको इंस्टॉल करने के लिए सी अगर तुम क्या करोगे इसको थोड़ा ध्यान से सुनना ठीक है. दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर अ लिनक्स यूजर. देखो अगर तुम लोग विंडोज में किसी एक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करोगे यू हैव टू डाउनलोड इट. ओके डाउनलोड करके फिर से इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा राइट. बट इन केस ऑफ लिनक्स नो नीड टू डाउनलोड इट. ओके मैंने क्या बोला था लिनक्स का डिस्ट्रीब्यूशन करने के टाइम में हर एक लिनक्स डिस्ट्रीब्यूटर का एक एक तुम्हारा क्या रहता है बोलो रिपोजिटोरी रहता है ठीक है. एंड इनसाइड दिस रिपोजिटोरी ऑल दिस रिक्वायर्ड इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर आर देयर. ओके ओनली यू हैव टू कॉल इट राइट. इन द सेम वे we are using the Ubuntu. Ubuntu is nothing but a Debian based operating system. Okay. और Debian based operating system में किसी भी एक software को install करने का एक means what? You have to use one third party code. And this code is called what the APT. ये important है तुम्हारा ठीक है. क्या लिखना पड़ेगा sudo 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 apt ठीक है. That means you are now connecting as a super user. Super user do. ठीक है install खाली administrator ही कर सकता है normal user नहीं करेगा. That's why you have to connect it via sudo. Sudo you are calling what the apt. Apt then install. install net tools. net tools. ठीक है ये वाला तुमको सही है टू कनेक्ट टू द इंटरनेट. एंटर करो पासवर्ड मेरा पासवर्ड क्या दिया था पासवर्ड फूल गया ना क्या दिया था किसी को याद है क्या पासवर्ड क्या लगाया था इसने एडिटिव एड्रेस 123 सारा पासवर्ड आई थिंक ये तो दिया ना सिलु जगह ये थे. काम करना है की पासवर्ड बढ़िया से लेते देखो लिनक्स कितना सिक्योर है ना. तुम जब पासवर्ड इसमें टाइप करोगे तो ये दिखाता भी नहीं है. देखो I am typing something but you will not be able to see there. So this is this much of security there. Or
तीन बार ट्राई करने के बाद नेक्स्ट टाइम और तुमको ऑप्शन ये लोग नहीं लगाएगा। Yes, now it's working. Okay. देखो पासवर्ड करेक्ट होने से अपने आप अभी इंस्टॉल हो रहा है तुम्हारा ये, ठीक है। देखो प्रोग्रेस 20% हो गया। आफ्टर सम टाइम विल फाइंड दैट योर सॉफ्टवेयर इज इंस्टॉल। तो इस तरह से लिनक्स में इंस्टॉल करते हैं सॉफ्टवेयर, ठीक है। अच्छा हुआ और एक नया चीज तुम लोग आज सीख लिया, ठीक है। नाउ इन दिस वे यू आर गोइंग टू इंस्टॉल सॉफ्टवेयर इन द कंप्यूटर, इन द लिनक्स कंप्यूटर, ठीक है। हाँ, कौन सा कमांड मैंने यूज किया बोलो? ये बोला sudo apt install जो सॉफ्टवेयर तुमको चाहिए। अगर तुमको वर्चुअल सपोज VLC मीडिया प्लेयर चाहिए तो इसमें क्या लिखना पड़ेगा? VLC मीडिया प्लेयर जो चाहिए यू हैव टू टाइप देयर। सो कमांड इज दिस। तो इसमें एक्स्ट्रा डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। तो लिनक्स का रिपोजिटरी में सब कुछ ऑलरेडी दिया हुआ है, ओनली हैव टू कॉल इन। तो इंस्टॉल हो गया, ठीक है। नाउ आई एम गोइंग टू चेक फॉर द इफ कॉन्फिग। इफ कॉन्फिग, सी दिस इज माय नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। मेरा आईपी नंबर, मैंने कब कौन सा नेटवर्क से कार्ड से किसको क्या मैसेज भेजा, सब कुछ इसमें मेरा डिफाइन करके रहेगा, ठीक है। सो लिनक्स इतना डिटेल है तुम्हारा, ठीक है। और ये सब इंफॉर्मेशन कहाँ पे रहता है बोलो? तुम्हारा इनसाइड द ईटीसी फोल्डर, ठीक है। ऐसा उसमें देखो, आई हैव शोन यू लॉट्स ऑफ न्यू थिंग्स, ठीक है। एक एक काम करो, आई एम जस्ट वेटिंग फॉर सम टाइम। किसको कहाँ पे क्या डाउट है प्लीज कंफर्म करो। टुडे आई हैव शोन यू लॉट्स ऑफ न्यू थिंग्स, ओके। किसको कहाँ पे क्या डाउट है बोलो, कौन एक एक बार ये सब क्लियर करो, ओके। आई एम देयर फॉर एंड आई एम वेटिंग फॉर 5 मिनट, प्लीज लेट मी नो। व्हाट सर, आपने स्टार्टिंग में ls-a लिखा था, वो क्या था? ये तुम्हारा एक्चुअली देखो ls के साथ क्या आता है ना, लिनक्स में क्या कमांड और कुछ कुछ ऑप्शन आता है, ठीक है। ये ऑप्शन देने से ना क्या होता है बोलो, तुम्हारा कमांड का पावर थोड़ा बढ़ जाता है, ठीक है। तो डिफरेंट ऑप्शन आते हैं। तो ls-a एक ऑप्शन है, ls-l बोल के एक ऑप्शन रहेगा। तो डिफरेंट टाइप ऑफ ऑप्शन आते हैं, ठीक है। दिस वन में और एक एक तुम्हारा एक दूसरा ऑप्शन लगे कि देखा था ls-a करने से क्या आता है कि नहीं। ओके ओके सर, थैंक यू सर। या और मतलब कमांड को एनहांस करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। जैसे कि देखो तुम नॉर्मल सपोज खाली पाव पैडल चल रहा है, ठीक है। अभी तुम्हारा अगर रोड थोड़ा गर्म है तुम क्या करोगे, सू या कुछ बूट पहन के जाओगे ना, something like that. That means which enhance the capability of the commands. इसमें एक list है, ठीक है। I will share this list with you. No problem. Okay. मैं एक पूरा जो जो important है ना options ls के साथ मैं share कर दूँगा। अच्छा और बोलो और कोई? अच्छा देखो बहुत सारे नए नए चीज दिखा, ठीक है। That's I'm asking. No doubt. Can I continue? ओके अच्छा ईटीसी के अंदर में क्या रहेगा बोलो, जितना के अंदर। हाँ हाँ बोलो प्लीज प्लीज मनोज का। वहां को किया से ओके सो की रहेगा गो अडमा स्लैश ईटीसी हेलो हेलो सर, तुम्हार आवाज आ रहा है, ठीक है। आई एम नॉट हियरिंग योर साउंड, सो प्लीज टाइप इन द चैट बॉक्स, प्लीज टाइप इन द चैट बॉक्स व्हाट इज योर क्वेरी। तो ईटीसी के अंदर में क्या रहता है बोलो? ऑल द कॉन्फ़िगरेशन फाइल, ओके, मेनली द नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन फाइल, ओके, ठीक है। एक बार देख लेते हैं।
क्या क्या है तुम्हारा, सी डी ई टी सी एंटर, इसमें एलएस करो, देखो तो नेटवर्क बोल के कुछ कुछ मिलता है क्या, मिलना पड़ेगा, आ गया। सो दिस इज नेटवर्क, ओके। अभी हम इसके अंदर में जाके देखेगा, सी डी नेटवर्क, एलएस करो, देखो दिस टू आर द डिफरेंट फाइल्स विच इज डिफाइंड इन साइड डिजन, ओके। अगर इसको खोल के देखना है तो ये भी कर सकते हैं, नैनो आई एफ पी आर ई, लेकिन क्या समझ में आ गया इन, आई डोंट नो, ओके, बट आई विल शो यू द कॉन्टेंट डॉट डी, एंटर करो, ओके। दूसरा ट्राई करके देख लेते हैं, तो इस तरह से तुम देख सकते हो, ठीक है, किसका अंदर में क्या है। और लेट मी ट्राई विथ अनदर समथिंग, इसको देख लेते हैं, ठीक है, आर एस लॉग सी डी डॉटर एंटर से एन ए एन ओ नैनो, तो किसको देख लेगा बोलो, कोई भी बोलो, इसको देख लेते ना, एक्स ए टी टी आर डॉट सी यू एन एफ, एक्स आर टी टी सॉरी एक्स ए टी टी आर डॉट सी ओ एन एफ कॉन्फिग, देखो दिस ऑल आर द कॉन्फिगरेशन विच इज डिफाइंड, ठीक है, ये कोई एक डिवाइस का कॉन्फिगरेशन होगा, ठीक है, आई एम एग्जैक्टली नॉट नो फ्रॉम फॉर व्हिच डिवाइस दिस इज दिस कॉन्फिगरेशन फाइल इज, बट इस तरह का कॉन्फिगरेशन तुम्हारा इसमें रहता है, ओके। सी ऑल दिस कॉन्टेंट्स आर देयर इनसाइड योर ईटीसी, ये जो मैं बार बार यूज कर रहा हूँ ना, नैनो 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 बोल के, ठीक है, सो दिस इज एक्चुअली ये व्हाट द वन टेक्स्ट एडिटर विच इज अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट इन द लिनक्स, दिस कॉल व्हाट द नैनो एडिटर। तो हमने इसमें दो एडिटर देखना है, वन इज द वी आई एडिटर एंड वन इज द नैनो एडिटर। अभी इसके बारे में नहीं जानना है, ये मैं आज से करीब करीब दो तीन प्रैक्टिकल क्लास की बात में दिखाऊंगा, ओके, व्हाट इज नैनो एडिटर एंड व्हाट इज द वीआई एडिटर, ओके। फॉर द टाइम बीइंग इज जस्ट रिमेंबर दैट इनसाइड द ईटीसी फोल्डर वी हैव डिफरेंट कॉन्फिगरेशन फाइल्स, ओके। द मोस्ट कॉमन इज यूज व्हाट द नेटवर्क कॉन्फिगरेशन फाइल एंड व्हाट एवर इज योर कॉन्फिगरेशन फाइल, ठीक है, इस तरह से हम इसको देख सकते, ओके। इज इट ओके टू अप टू, इज इट ओके अप टू दिस पॉइंट एवरीवन, सर? यस सर, यस सर, या ए, इसमें तुम लोग तो 31 स्टूडेंट है ना, मुझे तीन सर का ना आवाज सुनाई दे रहा है, बाकी सब भी कुछ बोलो यार, नहीं तो मुझे कैसे मालूम पड़ेगा। यस सर, नो डाउट सर, समझ में आ गया, ओके ओके, यस सर, नो डाउट। हेलो सर, व्हाट सर, सीडी और नैनो में क्या डिफरेंस है? नहीं नहीं, देखो सीडी कमांड है तुम्हारा क्या डायरेक्टरी को चेंज करने के लिए, एक में घुसने के लिए और एक से निकलने के लिए, और नैनो एक है तुम्हारा एडिटर, ठीक है। अगर एक फाइल का कंटेंट मुझे देखना है तो क्या करना पड़ेगा, मैं फाइल को खोलूंगा, ठीक है। अभी फाइल खोलने के लिए यू कैन यूज डिफरेंट ऑप्शन, यू मे ओपन वन फाइल यूजिंग द कैट कमांड, ओके, यू मे ओपन वन फाइल यूजिंग द वी आई एडिटर, यू मे ओपन वन फाइल यूजिंग द नैनो एडिटर, ठीक है। देखो अगर तुम कैट कमांड से फाइल को खोलोगे तो तुम इसमें कुछ मॉडिफाई नहीं कर पाओगे, ओनली यू कैन सी द थिंग्स, ओके। अगर देख मान लो सपोज मैंने मेरा नेटवर्क कॉन्फिगर करके रखा था, मुझे नेटवर्क कितने में मिल रहा है बोलो, 192.168 ओके 0.1 में, ठीक है, मुझे उस सेटिंग को चेंज करके 0.39 लिखना है, ठीक है। Then this modification only can be done if you are opening the file using the editor like nano or the vi, ठीक है, इसके लिए मैंने क्या यूज किया, नैनो यूज किया, आया समझ में दीपक, समझ में आया दीपक? हाँ सर, समझ में, ओके, ठीक है, ये सब तुम्हारा। सो हर एक पर्पसेस के लिए तुम्हारा डिफरेंट डिफरेंट कमांड्स है,
देखो हमने ये सब कमांड कम से कम तुम्हारा 8-9 साल साल से कंटिन्यू यूज कर रहा हो, ठीक है। इसके लिए हमारा पूरा मुंह में उंगली में आ गया कमांड, जो जिस टाइम में जो चाहिए, ठीक है। तुम लोग अभी नए यूजर्स हो, इसके लिए आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, डोंट वरी। ये सब पहले पहले हमने स्टार्ट किया था ना, हमारा भी ऐसे ही हालत था। अरे सर लोग कौन सा कमांड यूज करके क्या ला रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। स्टिल यू आर अंडरस्टैंडिंग लॉट्स ऑफ थिंग्स, दिस इज गुड, ओके। तो इस तरह से तो कमांड धीरे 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 के सब कुछ आ जाएगा तुम्हारा ऐसे, ठीक है। ये सब देखो, दिस ऑल आर नॉट माई थिंग्स, ये सब मैंने नहीं बनाया है, कोई बना के रखा है, मैंने उसको पढ़ा पढ़ के समझ के तुम लोगों को फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। दिस इज नॉट माई थिंग्स, तो करते करते तुम लोगों को भी आ जाएगा, ओके, डोंट वरी। तो दिस इज नेक्स्ट वन इज योर व्हाट, होम स्लैश होम। स्लैश होम में क्या रहते हैं बोलो, ये जानने की जरूरत नहीं है इसमें, तो वी नो दिस थिंग्स। इसमें क्या करना है बोलो, सीडी स्लैश रूट में चले जाओ, ठीक है, और सीडी इसमें PWD करो, ओके। नाउ सीडी होम ls करो, तो यू विल फाइंड योर लोकल डाटा देयर, ओके। जितना मैंने बनाया था ना उस दिन के क्लास में, तुम लोग का डायरेक्टरी ये सब सब कुछ कहाँ पे रहेगा बोलो, होम। होम इज एग्जैक्टली टू डेट ऑफ योर माई डॉक्यूमेंट्स इन योर विंडोज। इसमें इसमें घुसो एक बार, कंट्रोल के अंदर में चले जाओ, ls करो, टू विल फाइंड ऑल दिस डायरेक्टरी डेट वी हैव कॉन्फिगर, डेट मीन्स लोकल यूजर्स का इंफॉर्मेशन कहाँ पे रहेगा बोलो, इनसाइड द होम, ठीक है। अभी थोड़ा फॉर्मूले देख लेते हैं क्या बोल रहे हैं। द होम स्लैश होम डायरेक्टरी कॉन्टेन ए होम फोल्डर, ओके, फॉर ईच यूजर। जितना यूजर होगा इतना होम फोल्डर रहेगा। इन इन माई केसेस ओनली वन यूजर, द नेम ऑफ द यूजर इज माई नेम कंदर्प, ओके। तो मैं इसके अंदर में हूँ, ओके। फॉर एग्जाम्पल इफ यूर ने इफ यूर यूजर नेम इज बॉब, ओके, यू हैव ए होम फोल्डर लोकेटेड एम स्लैश होम स्लैश बॉब, ठीक है। टेस्ट करके देख लेते एक बार, PWD स्लैश होम स्लैश बॉब स्लैश होम स्लैश कंदर्प, ओके। देखो थियोरिटिकली प्रैक्टिकली दोनों को मैं रिडक्ट करके दिखा रहा हूँ, ठीक है, ताकि तुम लोग का कंफ्यूजन दूर हो जाए, ओके। इस तरह से तुम्हारा स्टोर करके रहता है इसमें, ओके। स्लैश होम स्लैश बॉब ओनली, दिस इज डिफरेंट। ये इसका नाम बॉब था, इसके लिए बॉब लिख दिया, मेरे नाम अलग है, मैंने कंदर पर लिख दिया, ओके। दिस होम फोल्डर कॉन्टेन द यूजर्स डाटा फाइल एंड यूजर स्पेसिफिक कॉन्फिगरेशन फाइल, ओके। इट्स यूजर ओनली हैज राइट एक्सेस टू देयर ओन होम फोल्डर, ठीक है। दैट मीन्स मैं अपना कंदर्प फोल्डर के अंदर में मैं कुछ बना सकता हूँ, ठीक है। दूसरा फाइल में और डायरेक्टरी में मैं बनने के लिए परमिटेड नहीं हूँ, ठीक है। आई कैन नॉट क्रिएट ए फाइल इन साइड द ETC डायरेक्टरी, ओके। बट दिस इज नॉट ट्रू ऑल द टाइम, ठीक है। कभी कभी ऐसा ऑप्शन भी आएगा, तुमको खुद से कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। जब तुम लोग थोड़ा बड़ा टाइप का टास्क करने जाओगे ना, जैसे कि क्लाउड क्लाउड कंप्यूटिंग कॉन्फ़िगरेशन, सिक्योरिटी पर्पस एंड ऑल, यू हैव टू क्रिएट योर ओन कॉन्फ़िगरेशन फाइल, ठीक है। तो कुछ अलग सा कमांड होगा यूजिंग दिस कमांड, ठीक है। तुम पूरा सिस्टम का परमिशन चेंज कर सकते हो और इसमें भी कुछ बना सकते हो, ठीक है। तो दिस इज डिफरेंट। नाउ फॉर द टाइम बीइंग यू जस्ट रिमेंबर दैट One user only can create their own credential inside their own user space only, and which is located under the slash home directory. Okay, is it okay, everyone? Okay, sir. Okay, sir. ओके, नेक्स्ट वन इज द लिब। लिब मीन्स क्या होता है, लाइब्रेरी। तो जितना लाइब्रेरी होगा तुम्हारा सिस्टम लाइब्रेरी, ठीक है, इंक्लूड हैज इंक्लूड stdio.h, conio.h, math.h, ओके, string.h, graphic.h, सो दिस ऑल आर द लाइब्रेरी। जैसा तुम्हारा सी प्रोग्रामिंग में लाइब्रेरी रहता है ना, इस तरह से तुम्हारा लिनक्स में भी विंडोज में भी लाइब्रेरी फाइल रहेगा, ठीक है। लाइब्रेरी मीन्स व्हाट,
लाइब्रेरी में जितना बुक्स रहते हैं ना, दिस इज ऑलरेडी डिफाइंड, ये हमको बाद में कोई भी कोई ना कोई पर्पसेस में यूज होता है, ठीक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन कहाँ पे रहेगा बोलो, तुम्हारा स्लैश लिब के अंदर में रहेगा, ठीक है। लेट अस एक्सप्लोर द लिब वंस, लिब को एक बोले एक्सप्लोर कर लेते हैं, सी डी स्लैश, ठीक है, एल एस करो, लिब होगा कि नहीं, डेफिनेटली होगा लिब, ठीक है। पहला वाला ही चेक करके देख लेते हैं, सी डी एल आई बी एंटर, ठीक है, एल एस करो, कितना आंसर है, देखो। सो दिस ऑल आर द लाइब्रेरी फाइल, ये जो हमने यूज किया था ना एपीटी, अभी देखो इसका डेफिनेशन भी इसके अंदर में लिखा हुआ है, ठीक है। इस फाइल को एक बार देख लेते हैं क्या है तुम्हारा एपीटी, ओके, एल एस करो, देखो कितना आंसर है इसके अंदर में दिया हुआ है, ठीक है। ऐसे ही जस्ट एक कोई भी कॉमन लेके इसका कंटेंट हम चेक करके देख लेते हैं, ये देख लेते हैं, एन ए एन ओ नैनो ए पी टी स्लैश हेल्पर, हेल्पर एंटर करो, किसको समझ में आ रहा है क्या लिखा है बोलो, किसको समझ में आ रहा है? कुछ नहीं समझ में आ रहा है, एग्जैक्टली यार, एग्जैक्टली किसको समझ में आएगा, नो वन कैन अंडरस्टैंड ना। तो दिस ऑल आर द कॉन्फिगरेशन फाइल्स, ओके। तो ये खुद बाइनरी लैंग्वेज में कुछ कुछ लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। तो लाइब्रेरी का कंटेंट जनरली यूजर्स को हमको नहीं दिखता है। देखो हमारा घंटी बज गया, ठीक है, सियर प्लीज सेंड मी द अटेंडेंस, घंटी बज गया, ठीक है, विद इन 2-3 मिनट द सेशन विल बी एंडेड, ओके ओके सर, या। तो ये सब कॉन्फिगरेशन फाइल, तो इसके अंदर इसमें दिमाग हमको लगाना ही नहीं है, ठीक है। लाइब्रेरी में जो लिखा है हमको खाली इसको यूज करना है, ठीक है। लाइब्रेरी को कॉल करो और देखो तुम लोग एक काम करना, तो सी कंपाइलर में जाके हाउ मेनी ऑफ यू इंस्टॉल तारबूसी और एनी टाइप ऑफ सी कंपाइलर को इंस्टॉल किया है क्या, इसको सी इंस्टॉल किया है क्या? यस, एक काम करो तो, हाँ यस, इसमें जाके तुम इसका भी रेट है ना, ठीक है, तारबोसी की मैं एक तुम्हारा लीड बोल के फोल्डर रेट है, ठीक है, इसमें जाके कोई भी एक फाइल खोल के देखना, ठीक है, और देख के अगर इसका कुछ मीनिंग समझ में आया ना तो मुझे व्हाट्सअप कर देना, ठीक है। तो क्या होगा, यू विल फाइंड दिस टाइप ऑफ थिंग्स, कुछ ये लोग अगर ये तुमको दे दिया ना तो कंपाइलर तुम खुद से बनाओगे, कल एक नया कंपाइलर आ जाएगा, मोक्थन ब्रह्मा डॉट सी सी कंपाइलर, ठीक है। यू कैन नॉट क्रिएट द कंपाइलर विद सम अनदर पर्सन्स कोडिंग, राइट। तो इसलिए लोग क्या करते हैं बोलो, दिस ऑल आर द एनक्रिप्टेड टेक्स्ट, ठीक है, ये सब टेक्स्ट क्या है बोलो, दिस ऑल आर द एनक्रिप्टेड टेक्स्ट, तो इसमें आता है ना एनक्रिप्शन एंड द डिक्रिप्शन, ठीक है, इस तरह से तुम्हारा रहता है इंफॉर्मेशन। लिब क्या रहता है बोलो, एसेंशियल सेट लाइब्रेरीज, जो बाद में यूजर्स को जरूरत होगा फॉर डिफरेंट डिफरेंट पर्पसेस, ओके। जैसे कि देखो अगर एक मुझे सी प्रोग्रामिंग को कंपाइल करना है तो मुझे stdio.h का कंटेंट मुझे चाहिए, बिकॉज आई एम यूजिंग सम स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट टास्क, ओके, टेकिंग इनपुट फ्रॉम द कीबोर्ड, taking giving output in the monitor to handle all these different tasks, I am using the already defined library stdio.h, जिसको हम header file भी बोलता है, okay, तो इस तरह से, ठीक है। इसमें देखो operating system में मैंने क्या किया, keyboard को use किया, mouse को use किया, ठीक है। अभी mouse का एक left click का meaning क्या है, इसका definition library में लिखा हुआ है, ठीक है, and When I give a left click in the mouse, ये फाइल कॉल होता है तुम्हारा, ठीक है, एंड कंप्यूटर गेट अंडरस्टैंड, यस, ये लेफ्ट क्लिक का मतलब ये वाला है, ठीक है। नहीं तो इसको कैसे मालूम पड़ेगा, ये सो नॉट, कंप्यूटर डज नॉट हैव टू ब्रेन, नाउ हाउ कंप्यूटर विल नो व्हाट इज हैपनिंग, सो कंप्यूटर नो यूजिंग दिस लाइब्रेरी और द सेटिंग फाइल्स, ओके। और थोड़ा टाइम है, ठीक है, जल्दी जल्दी जितना होता है देख लेते एक बार। नेक्स्ट वन इज व्हाट आर लॉस्ट प्लस फाउंड रिकवर्ड फाइल्स, ठीक है, ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है,
ज्यादातर ये सब तुम्हारे एनहेंसमेंट के लिए है, और सिस्टम का इतना इम्पोर्टेंट फाइल नहीं है। ओके, इफ ए फाइल सिस्टम क्रैशेस, ए फाइल सिस्टम चेक विल बी परफॉर्म एट द नेक्स्ट बूट। एनी करप्टेड फाइल्स फाउंड विल बी प्लेस्ड इन द लॉस्ट फाउंड डायरेक्टरी, सो यू कैन अटेम्प्ट टू रिकवर एज मच एज डाटा एज पॉसिबल। Okay, next one is your media. Okay, let's do one thing. We'll stop here. Okay, aur zyada nahi karega. Already I have given you lots of bounces today. Okay. Yes or not? How many bounces are you faced today? Arey, tum log ho ki nahi yaar? Same. Okay, so okay, today we'll stop here, we'll not continue. Okay, we'll be continuing after the next session. Okay, as you stop karte hai tumhara, aur ek class khatam hone ke baad I will share you this PDF file for your reference. Okay, up to this part kisko kuch doubt hai to bolo.